आज्ञा नमस्कार मु डॉक्टर पवित्र नायक। आज आम एसबीएल कंपनी एएफ टैबलेट विषय रे आलोचना करिबा। ए टैबलेट साधारणतः एक्यूट एंड क्रॉनिक कोल्ड इन्फ्लुएंजा हेडेक एवं थंडा जनित विभिन्न रोग रे ये काम करिथाय। एकु आमे नियमित खाइले ये थंडा जनित रोग मुक्ति पाई परिबा। ता पूर्व बा आलोचना करिया पूर्व आपण मानकु अनुरोध, आपण मानकु जदि ए भिडियोटी भल लागिवो ताले अन्य मानकु शेयर करिवे, लाइक करी शेयर करिवे। एथर आरंभ करिबा। देखंतु एएफ टैबलेट। एएफ टैबलेट कहिले कोन बुझा जाय जे एंटी फ्लू जहाँकि एसबीएल कंपनी रो बेस्ट प्रोडक्ट रूपे आसी एंटी फ्लू। ए एंटी फ्लू को आमे आपण मानक सम्मुख को आणुचु। देखंतु एटा किपरि हेची रोची एंटी फ्लू एसबीएल कंपनी रो एंटी फ्लू टैबलेट। ए एंटी फ्लू टैबलेट को किपरि व्यवहार करा जाए। ए टैबलेट रे को औषध बा होमियोपैथी औषध कंपोज होईची, ता सहित ता दाम केते आउ क्यों जगार यहाँ मिलूँ आपण मानक दर्शाइबे। एथिरे कंपोज होइतिबा मेडिसिन गुड़िक है प्रथमतः जेलसिमम, ब्राउनिया, एपेटोरियम, बेलिस्पर। ये चारोटी मेडिसिन मिश्रण रे ये टैबलेट प्रस्तुत होईची। ये टैबलेट को जदि आम नियमित सेवन करा जाए बा सेवन करिबा निश्चय ये थंडा जनित रोग मुक्ति पाइबा। एक्यूट एंड क्रॉनिक कोल्ड इन्फ्लुएंजा हेडेक एंड बॉडी एक। ये मेडिसिन कौन कौन काम करे जहाँकि नाकरू पानी बहिबा, नाक चोक हो जावा, बॉडी एक हवा विदाउट फीवर रे जहाँकि आपण माने भोगुथिबे मस्कुलर पेन, ड्राउजीनेस, डिजीनेस एंड चिलनेस ये सब आपण मानकु फील होउथिबो बा ए लक्षण गुड़ी आपण माने अनुभव करथिबे। ता सहित आपणकर टंग बा जीभटी ड्राइनेस आसुथिबो, शोष अधिक होउथिबो। आउ ठंडा हेले जहाँ जहाँ लक्षण गुड़िक शरीर को आसी थाए से लक्षण को आखि आगे रखी ये प्रोडक्ट प्रस्तुत करा जायछि, जहाँ कि चारोटी मेडिसिन मिश्रण रे तैयारी करा जायछि। एसबीएल कंपनी रो प्रोडक्ट जहाँ ना होछि एएफ टैबलेट बा एंटी फ्लू टैबलेट। याकू नियमित एडल्ट डोज होछि 2टा लेखा टैबलेट दिन को 4 थर खाइबे, सकाळे, संध्या, खराबेल, राति रे। एवं छोट पिला माने सेमानकर डोजेस होछि 2टी लेखा बटिका रु हाफ बा गोटे लेखा बटिका दिन को 4 थर खाइबे। सेमती सकाळ थरे, संध्यार थरे, खराबेल थरे, राति थरे। याकू नियमित डोजेस को आपण सेवन करंतु, निश्चय आरोग्य लाभ पाइबे। ता सहित आपण माने देखंतु एटी प्रत्येक होमियोपैथी स्टोर मानकरे मिले। तार दाम होछि मात्र 140 टका। ये 140 टंका मूल्य रे आपण परचेज करी एकु नियमित खातु, निश्चय आर आरोग्य लाभ करें। आपण मानकर जदि ए लक्षण गुड़िक आसी थाए शरीर को ताले डाक्तर परामर्श अनुसार डोजेज को ग्रहण करेंगे आउ ए मेडिसिन को सेवन करेंगे। हाँ, आपण मानकु आउ गोटे कथा कहवाक जाउची जहाँकि यही होमियोपैथी मेडिसिन रो कौनसी पार्श्व प्रतिक्रिया नहीं बा साइड इफेक्ट नहीं। याकू जदि आपण नियमित सेवन करेंगे निश्चय ये रोग मुक्त पाइबे। एतिकिरे रहुची। नमस्कार।